व्हाट्सअप गाइस, दिस इज़ डॉग बिहाइंड कैम एंड आज हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे टू स्ट्रोक इंजन में ये टूटी ऑयल डालें अपन। ये हमने मैक का टूटी ऑयल परचेज़ किया है जो कॉस्ट कर अराउंड 140 रुपीज़। अभी हमारी RX 135 है। इसके लेफ़्ट साइड का जो पैनल होता है, इसको इसके जस्ट अंदर आप देखेंगे तो यहाँ पे एक कंटेनर है, वाइट कलर का कंटेनर रहता है। यहाँ से एक सिंगल स्क्रू आपको खोलना है। इस तरह से अगर आप स्क्रू को खोल लेंगे और इस पैनल को बाहर की तरफ इस तरह से खोल लेंगे और ये बॉक्स को हल्का सा बाहर टिल्ट कर लेंगे, तो ये ऊपर से इसका रबर का जो पीस है वो निकल आएगा। इस पीस को रिमूव कर दीजिए, इसमें ऑयल फिल कर दीजिए। ये 500 ml ऑयल था, ये हमको 140 रुपीज़ का पड़ा है। आप इस टैंक में अराउंड 1.5 लीटर्स तक स्टोर कर सकते हैं। यहाँ से क्या होता है कि ये टूटी ऑयल डायरेक्टली जाके पेट्रोल से मिक्स होता है अकॉर्डिंग टू द एक्सेलरेटर दैट यू आर पुलिंग, एंड कम ज़्यादा का इशू ख़त्म हो जाता है। प्री मिक्स में आप क्या करेंगे, कभी ज़्यादा डाल देंगे कभी कम डाल देंगे टैंक में, तो उससे ख़राबी होती है। तो बेस्ट है कि आप इसमें ऑयल फिल करें और वो मोटर चलती रहे आपकी, तो बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट्स आपको मिलेंगे। अब यहाँ पे हमने इसको फिल कर लिया है, इसको क्लोज़ करके और चलते हैं एक छोटी सी राइड पे। हियर वी गो।